Hyundai ने वेरना में एक नया इंजन और 2 नए वेरिएंट्स को ऐड कर दिया है और अब वेरना की जो रेंज है वो एक्स डेली प्राइसिंग के हिसाब से स्टार्ट होती है 9,29,000 से। ये एक बहुत ही अच्छी बात है क्योंकि इस रेंज का यहाँ से शुरू होना अब ज़रूर बनता था, जिस तरह से कंपटीशन चल रही है सियाज, होंडा सिटी और वेरना के बीच में। सो ऑप्शंस जितने ज़्यादा हो, कस्टमर्स भी उतने ही ज़्यादा मिलने वाले हैं। सो इसी नए अपडेट्स के बारे में इस छोटे से वीडियो में बात करेंगे। इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा अगर आप इंटरेस्टेड है होंडा सिटी, Hyundai वेरना और मारुति सुजुकी सियाज को परचेज करने के लिए या तो प्लान कर रहे हैं इस सेगमेंट की कोई भी दूसरी कार्स के लिए। सो लेट्स गेट इनटू इट। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सबका स्वागत है अपनी इस इनक्रेडिबल चैनल में इनक्रेडिबल इन्फोज के साथ। मेरा नाम है जय दवे और आप देख रहे हैं इनक्रेडिबल ऑटोज टीवी। सो फर्स्ट थिंग फर्स्ट, मैंने वेरना का रिव्यू वीडियो ऑलरेडी बनाया है। अगर आपने वो नहीं देखा तो आप आई बटन में जाके देख सकते हैं। हालांकि वो थोड़ा सा पुराना वीडियो जरूर है और उसमें क्वालिटी का थोड़ा बहुत इश्यू जरूर है, लेकिन इंफॉर्मेशन जो है वो आपको पूरी तरह से उस वीडियो में मिलने वाली है। ऑलराइट, अब बात करते हैं कौन कौन से मॉडल्स Hyundai ने वेरना में ऐड किए हैं। सो डीजल में 1.6 लीटर के एडिशन में अब आपको 1.4 लीटर का 90 PS वाला वही इंजन दे दिया है जो आपको i20 में ऑलरेडी देखने को मिल रहा था। वेरिएंट्स के हिसाब से अब 1.4 लीटर डीजल में E और EX 2 मॉडल्स को ऐड कर दिया है, जिनकी एक शोरूम दिल्ली की प्राइसिंग 9,29,000 और 9,99,000 रिस्पेक्टिवली रखी गई है। इसके अलावा 1.6 लीटर पेट्रोल में SX प्लस वेरिएंट अवेल किया गया है, जो EX और SX ऑप्शन ऑटोमेटिक के बीच में प्लेस किया गया है। फीचर्स के मामले में ये वेरिएंट में वेंटिलेटेड सीट्स, टेलीस्कोपिक स्टीयरिंग व्हील और 6 एयरबैग्स के बदले 2 एयरबैग्स जैसे फीचर्स में SX ऑप्शन से डिफरेंट रखा गया है। और इनके अलावा बाकी ऑलमोस्ट सारे फीचर्स जो है वो टॉप एंड मॉडल यानी कि SX ऑप्शन से मिलते जुलते हैं। वेरना 1.6 पेट्रोल ऑटो SX ऑप्शन की एक शोरूम दिल्ली की प्राइसिंग है 11,52,000 रुपीज़। वहीं नई 1.6 लीटर डीजल ऑटोमेटिक SX ऑप्शन की 13,99,000 रुपीज़ की एक शोरूम प्राइसिंग रखी गई है दिल्ली की। ऐसे में सबसे इंटरेस्टिंग फैक्टर तो ये है कि इतने सारे मॉडल्स और वेरिएंट्स की वजह से होंडा सिटी और सियाज जैसी कंपटीशन को वेरना बहुत ही आसानी से बीट कर सकती है। और Hyundai ने बहुत ही पॉजिटिव मूव के साथ कस्टमर्स को अपनी रिक्वायरमेंट के मुताबिक, अपनी नीड्स के मुताबिक सारे मॉडल्स जो है वो अवेल करवा दिए हैं। इसके बारे में आपका क्या सोचना है और आप इस सेगमेंट में से कौन सी कार लेना पसंद करेंगे वो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। और अभी तक अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो इस वीडियो को जाने से पहले लाइक बटन को प्रेस किए बिना मत जाइएगा। उसी के साथ अगर आप फर्स्ट टाइम इस चैनल में आए तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। ये एक छोटा सा अपडेट था लेकिन इन्फॉर्मेटिव अपडेट ही कह सकते हैं, क्योंकि वेरना के रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस मेरे लाइव स्ट्रीम में मुझे आ रहे थे। इसी के साथ इस वीडियो में बस इतना ही, लेकिन बहुत ही जल्द ऐसे किसी इनक्रेडिबल इन्फोज के साथ अपने इस इनक्रेडिबल चैनल में मैं जय दवे आपके सामने वापस हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए चूज वाइज, ड्राइव सेफ और लिव इनक्रेडिबल, राइट? थैंक यू।